इन 5 लोग को रोड ट्रिप के लिए इकट्ठा नहीं होता। हमारे लाइफ में भी वो टाइम आया जब ये रोड ट्रिप हो रही है। हम वहां नहीं जा रहे जहाँ कैमरे नहीं ले जाते। हम ऐसे डेस्टिनेशन को एक्सप्लोर करने जा रहे हैं जहाँ पैदा होगा। These are the places which we have it. We just didn't know about it. And that's why we are on our way to explore the unexplored. मुझे बात बता तो रस्ते भी जा रहे और तू रस्ते आ रही है देखते रस्ते के पास से गए और मुझे जानी है कि ये आदमी कहाँ जा रही है तो वो क्या बोलेगा ठीक है वो बोला इधर आदमी नहीं जाता है बोलेगा where are we going